आजा तू भी आजा। तू क्यों वहाँ पे खड़ी है? डर लग रहा है क्या? गलती होगी, एक ही जगह पे सारी डालनी है, मुख्तलिफ जगह पे डालनी चाहिए। चलो कोई नहीं, आ जाएगी, वो भी आ जाएगी। यार क्या करें क्या करें, इसको ज़्यादा कर दें। उतनी देर तक पानी चेक कर लेते हैं, पानी है कि नहीं। पानी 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 तो है इसके अंदर, पानी है। खाने के लिए आ जा, तू भी आ जा, तू भी आ जा इधर, खा खा ले तू भी।